वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? खैर खैरियत है। अच्छा दोस्तों, मैं ना आज आपको अपने जो बकरियाँ ली हैं ना, गोट फार्मिंग का काम स्टार्ट कर रहा हूँ नया नया। तो उनको उनके बारे में डिस्कशन करता हूँ आपसे, आपको दिखाता हूँ जो बकरियाँ मैंने ली हैं और उनसे जो ब्रीड पैदा हुई है। ठीक है, 6 बकरे हैं माशाल्लाह, और 2 जो पट्ठे हैं पैदा हुई हैं। ठीक है माशाल्लाह, वो आपको बकरों को भी मैं दिखा देता हूँ और जिनसे ये पैदा हुए वो भी दिखाता हूँ। बकरियाँ जो ली हैं माशाल्लाह, 2 बकरे ये हैं। ये कुर्बानी से पहले पहले इंशाल्लाह ये कुर्बानी पे लगते हैं, आने वाली कुर्बानी पे। अच्छा, एक बकरा ये खड़ा है वाइट कलर का, और ये 2 7 पट्ठे हैं। ठीक है। अच्छा, ये माशाल्लाह बकरी है मक्खी चीनी। ये मैं मंडी से 50,000 की लेके आया था। साथ ये भी मैंने शौक किया हुआ है कि ये लेले वगैरह भी पाले हुए हैं। एक ये बकरी ली हुई है माशाल्लाह, इस बकरी ने भी 2 बेबी दिए हैं माशाल्लाह। एक ये बकरा है, ठीक है, इस बकरी ने भी 2 बेबी दिए हैं माशाल्लाह। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। ये मक्खी चीनी का है, ये कुर्बानी पे लगता है। टोटल जानवर जो है ना वो कुर्बानी पे लगते हैं माशाल्लाह। आने वाले साल, आने वाली कुर्बानी पे मेरे पास तकरीबन 10 बकरे हो जाएंगे माशाल्लाह, 10 बकरे हो जाएंगे। तब तक ये जो पट्ठे हैं, बकरी भी दोबारा गबन हो गई है। ठीक है, ये पट्ठे भी हो जाएंगी, वो दूसरी पट भी हो जाएगी। तो तकरीबन 6 मंथ के बाद ये दोबारा बच्चे दे देंगे तकरीबन 2-2। ये जो बकरी है ना, ये माशाल्लाह 3 बच्चे देती है। ये इस बार के इसके 3 बच्चे हैं माशाल्लाह। बड़ी ज़बरदस्त बकरी है। ये मैंने ये इसी सोच पे लेके आया हूँ कि यार ना कुछ करना चाहिए इंसान को। ये छोड़ दिए, इधर हमारे पास खुला निज़ाम है। ठीक है, ये घास फूस देख रहे हैं आप, नज़र आ रहा है आपको माशाल्लाह। इन पे ये सारा दिन अपना गुजारा करते हैं घास फूस खा के। ये हरा जो है वो ये चारा है, ज्वार है, ये खाते हैं। ये साथ जंतर है थोड़ा थोड़ा, इस पे भी निज़ाम चल जाता है माशाल्लाह। किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं, फ्री में ये पढ़ रहे हैं मेरे पास ना। हम जिस तरह हम डेरे पे रहते हैं, और ये खुद ब खुद ही पल जाते हैं। किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है, परेशानी नहीं है। इंशाल्लाह मैं 1 साल के अंदर अंदर मेरा यही टारगेट है कि इन 3 बकरियों में से 8 बच्चे पहले हैं और तकरीबन 16 बच्चे, तकरीबन 24 प्लस बच्चे हो जाएंगे इनके ना 1 साल के अंदर अंदर। ये मैंने माशाल्लाह ये भी शौक किया हुआ है। साथ जो है ना लेके छोड़ दिए हैं। ये नर हैं टोटल 2 वो खड़े हैं सामने चारपाई के पास, और 4 ये हैं माशाल्लाह। ये भी मैंने फ्री लेके छोड़े हुए हैं। ये इधर अपना खाते पीते हैं फ्री में ही पलते हैं माशाल्लाह। और मेरा यही मशवरा है सब दोस्तों को जो बेरोज़गार बैठे हैं, जिनके पास काम नहीं है, ये थोड़े बहुत पैसे हैं वो अपनी इन बकरियों पे इन्वेस्ट करें। आजकल वैसे भी ट्रेंड चल रहा है बकरियों का। ठीक है, उनको इतना फ़ायदा होगा इस काम से, इतना फ़ायदा होगा कि वो उसकी सोच भी नहीं है इतनी माशाल्लाह। ये बड़ा अच्छा प्यारा काम है। वो देख लकड़ियाँ पड़ी थी, ठीक है, उन उनसे तकरीबन ये ना खोरी वगैरह होती है साथ, या कोई खखड़ी वगैरह वो भी खा रहे हैं साथ साथ। ये मुफ्त का माल है, ऐसे समझो कि इन पे खर्चे नहीं है, 1 रुपया भी खर्चा नहीं है। अगर जो देहातों में होते हैं
उनके पास तो बड़ा अच्छा डिसीजन है इस काम करने के लिए, क्योंकि वहाँ पे चारा फ्री होता है हर जगह, ना इनकी कोई केयर करनी पड़ती। हाँ तेल वगैरह इनको सुबह छोड़ दे टाइम पे और टाइम पे बांध ले। बड़ा ज़बरदस्त निज़ाम है माशाल्लाह।